टुडे इज दशहरा डेवलप्ड बाय माय वेरी ओन पेरेंट्स माय आइस बैग ड्रॉइंग बनानी है मुझे तो बहुत आनंद आ गया वहां पे भी थोड़ी बहुत आतिशबाजी दिखती है हार्ट ब्रोकन यू गाइस Hi guys, it's me Kia again and today is Dashera if you don't already know and I'm vlogging again. Like I vlogged the last day also Navami celebrations and everything. So if you have not watched that video, you know the drill. I'll link it up in the cards also in the description box below. So you guys go check it out, okay? So I've decided, like I told in the previous video also, that to vlog some special days of my life. So today is one such day. I'm gonna be doing a lot of things for this Dashera. And I thought let's take you guys along with me and show you how I did it and what happens in the entire day. So currently like it's 12:40, थोड़ा सा late हो चुका है. मैंने बहुत late vlog start किया क्योंकि कल मैं बहुत थक गई थी. तो I got up like really late around 9:30 or something. तो उसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं, I just did my breakfast सुबह का. Or as you can see, I took a bath, so my hairs are still wet. And now I'm gonna be doing a little bit of makeup because. And I just thought let's like start the vlog now, give you a little bit of update, and maybe show you how I do my bare minimum makeup. So that's what I'm gonna be doing. And I'm not gonna be giving you any tutorial or anything. I'm not good at that. I'm good at nail art. I'm good at nail art, I just give you a gist of what I do when it comes to makeup. So you go ahead, watch that, and once I'm ready, I have a few things that I have to do next, and I'll take you along with me. So keep watching. So I'm gonna be using just a concealer. If you can see, I'm using this Insight ka concealer just to cover up some under eye dark circles. Now I have a lot because I just cannot sleep at night na at time. Bilkuli nishachar ho chuki hu main. So just cover up that and I'm not gonna be using any foundation or anything because like kya use karna, I'm not going anywhere. So yeah, I'm just gonna do that, blend it out and continue. In camera it doesn't show, it looks almost perfect on camera, so I'm happy about because that's all you're gonna see of me. But in reality I can see that this concealer is little light for me, actually for coverage purposes, not as a highlight concealer. So I'm gonna be ordering a darker shade Insight ka because I like this Insight ka concealer. I'll mention the link of this product down below if you want. Now I'm gonna be using this Nykaa ka, if you can see. Yes, Nykaa ka compact, and this is in the shade sand 04 sand. So I'm gonna be just using it to dust across my face because I'm very oily actually. My face gets really oily throughout the day, so I'm just gonna be using a little bit, tapping it and just using it particularly to the places I've used concealer now. That's what I've heard makeup gurus say. So yeah, I'm gonna be doing the same. Okay, I'll quickly fill my brows. Actually, I don't do anything much. I just like do it for the sake of doing it. So don't judge me for that. Okay guys, so that's about it. Nothing much has changed when it comes to my brows, but I don't really know how to do brows, okay? Actually, I don't know how to do much of makeup. So I keep it to bare minimum what I know. Now I'm just gonna be applying an eyeliner, some mascara and lipstick, and I'll be done. For eyeliner, I'm gonna be using this Lakme ka Insta liner. I recently got it and I believe this is the best liner because yesterday if you saw the vlog now, I was using this and my eyeliner was intact the entire day. Come on guys, entire day, didn't smudge, the wing was there when I was finally ready to remove it. And your quantity with this is amazing, like you get so much product, plus it's in a nail polish bottle, so I guess it satisfies my craving for a nail polish too. Just looking at it, it's a nail polish bottle. Okay, I believe they look similar, so I should stop. I should not overdo it. Alright, so for mascara, I'm gonna be using this Lakme ka Iconic.
You must have seen this in my Nykaa haul. I recently got it. So since then, I've been using this and I like how my lashes look. So yeah, I'm gonna be doing just that. Okay, so this is it. Now just the lipstick remaining. And for lipstick also, again, I'm gonna use Lakme ka Forever Matte Liquid lip color. This is in the shade 03 Red Revival. Now again, this was sort of a free gift in my Nykaa haul, if you have seen it. Its condition is bad, but the color is beautiful and it's not expired, so I guess it's safe to use it on my lips. And if you don't already know by like previous vlog and this, I love red lipsticks, so just to give this whole look a tie-up and a pop of color, I'm gonna be using the red lipsticks. So yeah, this is it. This is all I'm gonna do. I look ready, put together. Yeah, so I'm no makeup guru, guys. I know zilch about makeup. This is what I've learned so far watching some makeup gurus, so I do a little bit of here and there. I'll mention all the products down in the description box below just in case you guys want to know. But yeah, this is how I look for my Dashera celebrations. This kurti you must have seen in my one and only clothes haul I ever did. So this is the same one I'm wearing. So I guess now it's time for me to go because currently it's 1 o'clock, 2 baje tak. 2:30 बजे तक पूजा स्टार्ट होगी, पर उससे पहले पापा और मुझे जाके मार्केट से थोड़ा सामान लाना है पूजा के लिए. तो आई एम गोना गो एंड यस ऑफ कोर्स गाइस, लाइफ अपडेट, लाइक लिटरली लिजिट लाइफ अपडेट. आई ब्रोक माय स्पेक्स यू गाइस, आई ब्रोक देम. सो इफ दुकान खुली होगी सो आई एम गोना गेट अ फ्रेम. एक्चुअली फ्रेम ही टूट गया पूरा. तो ग्लासेस फाइन, ग्लासेस आर फाइन, सो इफ आई कैन रिप्लेस द फ्रेम सो आई एम गोना डू दैट. एंड उसके बाद पूजा देखेंगे. आई टेक यू अलॉन्ग विथ मी बिकॉज मुझे बहुत सी प्रिपरेशंस करनी होती हैं. आई लव डूइंग दोज. बहुत सी चीज़ें लिखनी होती हैं, करनी होती हैं. सो आई शो यू हाउ आई सेलिब्रेट दशहरा, व्हाट पूजा एंड हाउ आई डू इट. सो या इफ यू आर लाइकिंग इट सो फार देन जस्ट कीप ऑन वॉचिंग एंड स्टे ट्यून्ड. ओके गाइस, सो आई एम ऑल सेट. मैंने मास्क पहन लिया, बाल टाइप कर लिया क्योंकि मैं नहीं चाहती लाइक खराब हो जाए हवा में. वैसे भी बहुत अच्छे नहीं हो रहे हैं. And yeah, if you cannot already see, this is my like garden na, developed by my very own parents. Yeah. और इधर पापा ये रुक गए क्योंकि मैं vlogging कर रही हूँ, तो हम दोनों जा रहे हैं थोड़ा सा मार्केट से सामान लेके आते हैं. मार्केट में मैं व्लॉग तो नहीं करूँगी, पर आके दिखा ज़रूर दूंगी कि मैं लेके क्या आई. सो लेट हो रहा है सर, और हमारी सवारी, वेट हम सवारी भी दिखा देते. सो दिस इज़ द सवारी, हम इससे जाने वाले हैं. इतने से काम के लिए कार क्या ही निकालें, जल्दी से स्कूटी पे जाके काम करके आते हैं. सो आई विल कैच यू वंस आई एम बैक. ओके गाइस, तो आई एम बैक. मैंने हाथ ऑलरेडी धो लिए हैं और मैं बाल भी नहीं खोलूंगी, नहीं तो अभी चिड़िया का घोंसला बन जाएगा. मुझे थोड़ा अच्छे से खोलना पड़ेगा. बट एनी वेज, आई जस्ट वॉन्टेड टू कम हियर एंड क्विकली शो यू वॉट ऑल आई गॉट. वी डेंट गेट मच बट वी गॉट अ फ्यू थिंग्स. सो सबसे पहले तो आई गॉट माई आइज बैक. येस, मैंने नया फ्रेम ले लिया और उन्होंने क्विकली जल्दी से ही करके दे दिया क्योंकि सिर्फ फ्रेम ही चेंज करना था. सो इट लुक समथिंग लाइक दिस. मैं पहन के दिखा देती हूँ. आई लाइक दिस स्टैंडर्ड लाइक ना सॉर्ट ऑफ अ कैट आई लुक. सो या आई गॉट एंड आई कैन सी फाइनली. आई एम नॉट ब्लाइंड विदाउट माई स्पेक्स, बट मुझे बहुत क्लियरली लिखता दूर का चश्मा है. सो या आई फाइनली गॉट वन. और अब मैं बताती हूँ मैं क्या क्या लेके आई. तो सबसे पहले तो वी गॉट सम माला, फूल माला, स्टैंडर्ड गेंदे के फूल की. सो बहुत सारी मालाएँ लगनी है एक्चुअली, यू विल सी इन द व्लॉग क्यों. सो सबसे पहले तो पॉकेट फुल ऑफ लाइक गार्डन्स. दिस इज, यू माइट बी वंडरिंग क्यों इफ यू डोंट नो व्हाट दशहरा इज, अ कॉपी एंड अ न्यू पेन. नेक्स्ट वी गॉट सम खाने का सामान ऑफकोर्स. सबसे पहले दही, ये भी पूजा के लिए लगेगा, यू विल सी वाई. उसके बाद वी गॉट टू पैकेट्स ऑफ मिठाई, ये प्रसाद के लिए होगा. मैं अभी खोल के नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती अभी खराब हो कि प्रसाद की मिठाई है. आई जस्ट वांटेड टू शो यू. सो ये एक पैकेट और ये दूसरा, सो दो पैकेट.
सो इतना हम लेके आए क्योंकि पूजा के लिए लगना था, बाकी एज सच मैंने कोई शॉपिंग करी नहीं है, कोई शॉपिंग करने का टाइम नहीं है. सो या दैट्स अबाउट इट. अभी कुछ देर में हम लोग प्रिपरेशन शुरू करेंगे कि पूजा में क्या क्या होना है. यूजुअली दशहरे की पूजा ना इतना जल्दी नहीं होती, ऑलमोस्ट शाम तरफ ही होती है. सो वी आर नॉट लाइक इन अ हरी राइट नाउ. अभी 2 बज रहा है, आधे घंटे में आई बिलीव मम्मी बस तैयार हो जाए एंड वील स्टार्ट. सो गाइज, हम लोग गार्डन में पापर में, और हम यहाँ से कुछ फूल लेने वाले हैं पूजा के लिए. सो आई शो यू, बहुत सुंदर सा गुलाब खिला हुआ है, और गुलाब चढ़ाना तो लाइक अच्छा माना जाता है. वेट, लेट मी शो यू. तो पहले तो ये फूल खिले हुए हैं बहुत सुंदर से, पीछे भी बड़ा सा खिला हुआ है, और अब मैं गुलाब दिखाती हूँ. कैन यू सी, इतना सुंदर है. तो पापा भी इसको लाइक क्या काटने वाले, तोड़ने वाले. सो हियर यू गो पिताजी. यस, सी हाउ ब्यूटिफुल इट इज. इसे गुलहड़ का फूल कहते हैं, यूजुअली नवरात्र में चढ़ते हैं, बट अभी जब खिला हुआ है तो फूल तो आप कोई भी चढ़ा सकते हो भगवान जी को. सो यहाँ मैंने कहा घर के फूल भी चढ़ने चाहिए, बाहर से तो हम ले ही आए. पूजा की प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई है, और फाइनली मॉम मेड एन अपीयरेंस इन माय व्लॉग. मॉम से हाय. हाय. तो सबसे पहले हम चावल चढ़ा रहे हैं, राइट? यस, हम चावल चढ़ा रहे हैं. मॉम के हाथ में चावल है. तो पूजा की तैयारी शुरू करें. ऑलमोस्ट पूजा की तैयारी की, अब तो पूजा ही शुरू कर रहे हैं. पूजा ना ऐसे शाम को ही होती है, इसका ऐसे कोई नहीं होता है कि सुबह सुबह करनी है. तो सबसे पहले मुझे ये ड्राइंग बनानी है. ये बनता है हमारे यहाँ पूजा में, और इसलिए फिर हम प्रसाद रखते हैं और वो सब रखा जाता है. तो अभी मैं आटे से ये बनाऊंगी इधर इस चौकी पे, ठीक है? तो पहले ये बना लेते हैं, फिर आगे काम करेंगे. ये बन चुका है, ये पेंटिंग पूरी मैंने इसको आटे से बना दिया है. अभी इसमें प्रसाद रखा जाएगा. मम्मी पापा अब बना रहे आटे की पुलियाँ, जो कि यहाँ पे जो मैंने ड्राइंग बनाई है ना उसमें रखी जाएंगी. तो लेट्स सी हाउ दे डू इट. और फिर उसमें दही चावल भरे जाते हैं हमारे यहाँ.
पूजा हो चुकी है गाइस, सब देखा आपने, बहुत सारी चीज़ें होती हैं पूजा में जो मैंने सब दिखाई, और पापा मम्मी दोनों यहाँ पे, सी व्हाट आई गॉट, ये प्रसाद होता है जो पिताजी की तरफ से मिलता है। सो पिताजी, कैसी रही आपकी पूजा? मुझे तो बहुत आनंद आ गया, मेरा आनंद तो हो गया। और मम्मी? मेरे को भी बहुत अच्छा लगा। चलो तो हाँ, मम्मी को भी मिला, राइट, मम्मी को भी मिला, तो हम दोनों की तो बहुत अच्छी हो गई पूजा। हाँ राइट, तो अभी क्या है, जो दशहरा के लिए शायद हमारा जो कुछ भी था वो तो हम पूजा वगैरह सब कर चुके हैं, अब तो हमारा फ्री दिन है। जो आखिरी चीज़ बचती है दशहरा की वो है रावण दहन, जो कि रात में होगा, अगर होगा तो, बिकॉज कोरोना की वजह से शायद लास्ट टाइम तो नहीं हुआ था, वैसे आप लोग आगे आ सकते हैं, ऐसे पीछे बैकग्राउंड में खड़े रहने का कुछ नहीं है। तो अगर हुआ तो मेरी छत से ही दिखता है, हमारी छत से ही दिखता है, पहले तो रावण भी दिखता था, पर जब से बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी है ना तब से थोड़ा सा, पर आतिशबाजी ज़रूर दिखती है। तो हो सकता है मैं अभी दिन में दिखा दूँ कहाँ पर, क्योंकि रात में तो दिखेगा नहीं, पर हाँ आतिशबाजी अगर हुई इस साल तो मैं ज़रूर दिखाऊँगी रात को, तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। ओके, दैट बिग बिल्डिंग ना, और वो जो इतने सारे वहाँ घर बने हुए हैं उसके पीछे ना पहाड़ी है, तो वहाँ वहाँ पर रावण यूजुअली होता है, बट अब इस बार है कि नहीं है पता नहीं, पर दिखता तो नहीं है अब क्योंकि ये इतना सारा कंस्ट्रक्शन हो चुका है, पर हाँ आसमान में आतिशबाजी ज़रूर दिखती है। सो इफ़ दैट हैपन्स आई विल टेक यू अलॉन्ग विथ मी एंड आई विल शो यू ऑल दैट। बट हाँ, मैं अभी इसीलिए लेके आई क्योंकि रात को तो यहाँ पर सब अंधेरा हो जाएगा, कुछ भी नहीं दिखेगा। एंड गाइस, दिस इज द व्यू, वहाँ पे भी थोड़ी बहुत आतिशबाजी दिखती है, एंड वहाँ पे भी थोड़ी बहुत आतिशबाजी दिखती है। सो या, कई जगह पे रावण चलाया जाता है आज के दिन, लेट्स सी यहाँ पे होता है कि नहीं। शुरू हो गया, मुझे लगा नहीं था कि यहाँ रावण जलेगा क्योंकि बहुत लेट हो गया, ऑलमोस्ट 9 बज रहा होगा, और अभी उन्होंने पुतले जलाए हैं, उसका धुआं दिख रहा था जैसे कि मैंने दिखाया, और बाकी की फायरवर्क्स आतिशबाजी भी मैं दिखाऊंगी पूरी, और आप लोग को एंजॉय करो, और उसके बाद मैं मिलती हूँ एंड ऑफ द वीडियो, सो स्टे ट्यून्ड। Okay, you guys, the day comes to an end. Don't mind my appearance, now it's all over the place. Almost 10 o'clock ho raha hai is waqt, aur like I'm just gonna go remove my bare minimum makeup which I did in the morning and change my clothes and go to sleep because I'm really tired. I mean, I'm so tired that I was not able to even edit the reel now which was supposed to go today, so I believe it will go tomorrow. Anyways, by the time this video goes up, wo reel already Instagram pe hogi. The day was pretty good, but the ending was pretty disappointing, you guys. I mean, what can I say? There were no fireworks. Absolutely no fireworks. Like, हर साल तो ऐसा होता है कि आधा घंटा लग जाता है पूरा ख़त्म होने में, and इस साल तो like 2 मिनट भी नहीं चला. मतलब 2 मिनट में बहुत बोल रही हूँ, if I say 2 minutes, कुछ भी नहीं हुआ. So, like, I'm so disappointed. Disappointed, I'm heartbroken, you guys. Like, I love to watch fireworks, और जब ऐसे होते ना कि like I don't have to do anything, I just have to watch, I love that. But इस साल तो बहुत ही disappointing, and I'm pretty sure you must be disappointed too, because you missed the highlight of the day ना. But anyways, there's nothing I can do, it is what it is. I hope they do better next time, fingers crossed. But I just came here to end this vlog, and I hope you enjoyed it, and if you did and you want me to vlog more of my special days, then don't forget to give this video a big fat thumbs up, subscribe to my channel, ring that bell to stay notified for new content, and as I always say, maintain social distancing, stay safe, get vaccinated, be kind to the animals around you, keep yourself hydrated, and yeah, I'll catch you in my next one. Bye bye.